आखिरी वाला ज़रूर देखें, क्योंकि वो देखते ही आप लोगों को पसंद आ जाएगा। तो चलिए हम लोग दिखाते हैं। ये हम लोगों का डिसोन्स कंपनी का है, जो मार्केट में आफ्टर डिस्काउंट में आपको 50 रुपीज़ में अवेलेबल है। ये नॉर्मल यूज़ के लिए ठीक है। उसके बाद ये जो है आपका सनी टफ का जो हम लोग दिखा रहे हैं आपको, इसमें हाफ टन, क्वार्टर टन, फुल टन तीनों जो है इसमें अवेलेबल है। और ये भी सनी टफ का है, इसमें थोड़ा सा स्टाइलिश बढ़िया है, देखने में खूबसूरत है, ब्यूटीफुल है। इसी वजह से इसका दाम आप लोगों को 85 रुपये 85 रुपीज़ में अवेलेबल है। ये सुप्रीम कंपनी का है। ये भी जो है ये आपका हाफ टन का है। ये थोड़ा सा मजबूत है और देखने में भी सही है। देखते ही ये समझ में आता है कि ये मजबूत बना हुआ है। उसके बाद जो है सुप्रीम वाला इसका दाम जो है 130 है। उसके बाद ये जो लास्ट वाला है इसमें हॉट एंड कोल्ड दोनों अवेलेबल है। और इसके बाद इसके थ्रेड के अंदर जो आप देख सकते हैं ये मेटल बॉडी दिया हुआ है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें।